हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। मैं गई थी घूमने के लिए पानी मोर और ये देखिए कितना खूबसूरत है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत था। और यहाँ के पत्थर जो है ना वो भी इतने सुंदर सुंदर हैं। और हम लोग तो पिछले बार गए थे तो अंदर तक गए थे, लेकिन इस बार बारिश का टाइम था तो यहाँ पे ऐसे फीता लगा के रख दिया है कि कोई अंदर नहीं जाने सकेगा। और हमेशा बोट भी यहाँ पे रहता है, लेकिन इस बार कुछ भी नहीं था क्योंकि बारिश हो रहा है। और थोड़ी देर बाद ही बारिश स्टार्ट भी हो गया हम लोग का।